केड़ा भाले पर कसकर पकड़ जमाए झाड़ियों से निकला। उसके सामने भेड़िया पड़ा था, खून से लथपथ, सांसें जैसे टूटे पत्तों की तरह कांपती हुई। वह उसे खत्म करने आया था, पर जैसे ही भेड़िए की आंखों में जलती हुई पीड़ा दिखी, केड़ा के कदम रुक गए। मारने की ताकत उसके हाथों से ऐसे निकल गई जैसे बारिश में बुझती चिंगारी। भेड़िए ने उसके लिए दहाड़ने की कोशिश भी नहीं की, बस कांपते हुए देखा। केड़ा ने धीरे से अपना भाला नीचे किया। ठीक है दोस्त, आज नहीं, उसने खुद से कहा। हवा थमी सी लगी। वह पहले भेड़िए का मुंह सावधानी से बांधता है ताकि दया उसे काट न ले, फिर उसे नदी किनारे घसीटकर घाव साफ करता है। ठंडा पानी जैसे भेड़िए के दर्द को खींच कर ले जाता है और केड़ा के चेहरे पर थकान और चिंता की हल्की लकीरें बन जाती हैं। दिन बीतता है। जब केड़ा नदी से पानी पी रहा होता है, भेड़िया अचानक गुर्राकर मुंह खोल देता है। केड़ा का दिल एक पल को रुक जाता है, पर वह पीछे नहीं हटता। वह कटोरे में पानी भरता है और धीरे कदम बढ़ाता है। भेड़िए की आंखें आग जैसी चमकती हैं, लेकिन जैसे ही केड़ा कटोरा जमीन पर रखता है, भेड़िया धीरे से सिर नीचे कर लेता है और फिर पानी पीता है। कोई हमला नहीं, बस भूख, थकान और बिखरी हुई नफरत, पर भूख दोनों की परख थी। अगली सुबह केड़ा फिर से शिकार पर जाता है। जंगली झाड़ियों के बीच घंटों बाद वह एक खरगोश पकड़ता है। जब वह लौटता है, भेड़िया फुर्ती से आगे आकर खरगोश छीनने की कोशिश करता है। केड़ा कड़ी आवाज में कहता है, यहाँ मेरे नियम चलेंगे, जब तक मैं हूँ तुम्हें मुझ पर भरोसा करना होगा। भेड़िया रुकता है, भले ही उसकी आंखों में भूख की आग धुआं बनती रहे। धीरे धीरे दोनों के बीच बर्फ पिघलती है, डर कम होता है, विश्वास की छोटी जड़ें मिट्टी पकड़ने लगती हैं। कोड़क फिर भेड़िए के सिर पर हल्का हाथ फेरता है और भेड़िया आंखें बंद कर लेता है, जैसे उसने पहली बार चैन महसूस किया हो। कुछ दिनों बाद कोड़क का जख्म भर जाता है। घर लौटने का समय आता है। वह भेड़िए के सामने खड़ा होकर इशारा करता है, जंगल लौट जाओ, अपना झुंड ढूंढो। पर भेड़िया पीछे नहीं हटता। उसकी आंखों में अब जंगली खतरा नहीं, बल्कि जिद्दी निष्ठा है। वह बस केड़ा को देखता है, जैसे कह रहा हो, मैंने अपना झुंड चुन लिया है। केड़ा सांस छोड़ता है, आधी मुस्कान उभरती है। ठीक है साथी, चलो घर चलते हैं। दो आकृतियां जंगल में आगे बढ़ती हैं, आदमी और भेड़िया, कभी दुश्मन, अब शायद किस्मत के साथी।